और भाई एक चीज और कहनी थी कि तुम स्टिकर तो मिटा दोगे, हमारे दिल से कैसे मिटाओगे? हेलो बडीज, क्या हाल चाल। तो आज मैं ब्लॉगिंग घर से स्टार्ट कर रहा हूँ। मैंने सोचा अपनी बाइक पर हिंदू लिखवा लूँ जाकर, क्योंकि एक बंदे ने कहा था जिसका नाम है एल्विश यादव, जिन्होंने कहा था कि भाई अपने रिलीजन का स्टैंड लेना सीखो। तो मैंने कहा चलो आज चलते हैं फिर हिंदू लिखवाने बाइक पर। हिंदू है तो हिंदू ही लिखवाएंगे ना। और बाकी जितने ही भाई लोग हैं सब अपनी बाइकों पर हिंदू ज़रूर लिखवाना, जो लिखवा सकते हो लिखवाना, ज़रूर लिखवाना। बाकी अभी चलते हैं फिर जल्दी से हिंदू लिखवाने के लिए। चलो गाइज मेरे साथ चलो आप जल्दी से। और मयंक भाई, एल्विश भाई का भी तोहफा चल रहा है एकदम एक नंबर। भाई सब उसने कह दिया हिंदू लिखवाओ तो लोग हिंदू लिखवा रहे हैं भाई। मैंने बहुत गाड़ियों में देखा है लिखा भाई, तूने भी देखा होगा। हाँ तो वही तो मैंने भी सोचा लिखवाई लाएँ, थोड़े हम भी सनातनी बन जाएं। लिखवाना बिल्कुल वही सेम टू सेम है जैसा एल्विश ने लिखवा रखा है। हाँ आगे दिखाऊंगा। बाकी गैस अभी चलते हैं, अभी आपको जाके मैं दिखाता हूँ। बाकी थोड़ा वीडियो लेट हो गया था। बाकी मैंने अपना हेलमेट और ये सब टाइट करा था, क्योंकि मेरा या तो हेलमेट गिर जाता था आगे को, या थोड़ी वॉइस में और ज़्यादा प्रॉब्लम आती थी। प्रॉब्लम तो अभी भी आती है क्योंकि गोप्रो नहीं है मेरे पास, लेकिन पहले से कम आती है। प्रॉब्लम तो अभी भी है भाई, साउंड की तो प्रॉब्लम है ही है। जब तक गोप्रो नहीं आता जब तक प्रॉब्लम है। तो हेलमेट भी चेंज करना ही पड़ेगा मुझे, ये हेलमेट थोड़ी दिक्कत देता है। अगर जैसे मैं बाहर राइड पे जाने लगूँ कहीं तो रास्ते में दिक्कत होगी इस हेलमेट से। बाकी जाम बड़ा तगड़ा है यहाँ भाई, पकड़ ले मयंक, पकड़ के रखियो भाई। अब मैं कट वट मारूँ हल्के से तो कहीं गिर जाए, इसलिए पकड़ के रखियो। भाई गर्मी बहुत हो रही है रे। हाँ भाई पूछो। लाल दुकान पे पहुँच चुके हैं और मैं उतरू बाइक से। भाई इस पर लिखा हूँ हिंदू। भाई एल्विश यादव का नाम चल रहा है भाई। अरे एल्विश भाई ने बोला था कि तुम हमारी बाइकों से गाड़ियों से तो ये हटा सकते हो, लेकिन हमारे दिल से कभी नहीं हटा सकते। मैं कह रहा हूँ इसका क्या मतलब हो सकता है कटारिया है? ये ना मान्य मैंने मेरा ये ना छोड़ रखा थी पीछा। और भाई एक चीज और कहनी थी कि तुम स्टिकर तो मिटा दोगे, हमारे दिल से कैसे मिटाओगे? यहीं पे लगा दो। तो गाइस हिंदू लिखवा लिया, अभी चल रहे हैं डिफेंस में और वहाँ पर जाके लेते हैं इसके सिनेमैटिक शॉट्स। तो जल्दी से चलो।
तो गाइस जो काम कराना था वो सब हमने करा लिया, हिंदू भी लिखवा लिया। बाकी आपको स्टॉक साउंड सुनाता हूँ मैं इसका, अगर आपको सुनना है तो रुको। इसका स्टॉक साउंड सुनो, सुनाता हूँ। देखो स्टार्ट है तो खाली अभी कोल्ड स्टार्ट है। गाइस ये व्लॉग होता है यहीं पर एंड, और हमारे सारे हिंदू जितने भी हैं भाई सब लिखवाओ अपनी बाइकों पे गाड़ियों पे हिंदू लिखवाओ। तो जय श्री राम। जय श्री राम।